गजब बेइज्जती है। ये फंस गया सीएम। अच्छा, हमको सिखा रिया है। ये कोई तरीका है भीख मांगने का? मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। कैसा लगा मेरा मजाक? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। प्यारी समझ गई। यही नहीं, अभी और सुनिए। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। ए उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। मुझे अमीर को नहीं रे, ये दो गरीबों को उठा ले। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? नहीं, झूठ बोल रहा है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? बंद करो हाथ जोड़ के, मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तुमसे ना हो पाएगा। अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। कभी कभी लगता है कि अपन ही भगवान है। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। यार मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा, देखिए। तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। I am sorry, बाबू। चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। नाइस। What? Bro, what are you talking about, man? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, सुके, सुके, सुके।